अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आईएनडी टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। रियासती वज़ीर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन के टी रामा राव ने मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह से दिल्ली में मुलाकात की और रसूलपुरा गेमपेट में फ्लाईओवर की तामीर के लिए इंटर स्टेट पुलिस वायरलेस स्टाफ क्वार्टर्स की 1 एकड़ से ज्यादा अराजी मंजूर से बल्दी हैदराबाद को हवाले करने की दरख्वास्त की। उन्होंने बताया कि रियासती हुकूमत स्टाफ क्वार्टर के मकीनों को मुतबादल जगह फराहम करने के लिए तैयार है। मरकजी वज़ीर दाखिला और एजेंसी के अहदेदारों ने मुशतरका दौरे के दौरान अराजी का मुआयना भी किया और बताया कि फ्लाईओवर की तामीर से मवासलाती तनसीबात को कोई नुकसान नहीं होगा। अलबत्ता सिर्फ 15 क्वार्टर्स, पार्किंग शेड और चंद कमरे इसकी जद में आएंगे। डायरेक्टर आईआईटी हैदराबाद प्रोफेसर बीएस मूर्ति ने आज बारकस में तेलंगाना अखिलती अखामती जूनियर कॉलेज बॉयज का मायना किया और नौजवानों की साइंस में दिलचस्पी पर खुशी का इजहार किया। तुलबा से खिताब करते हुए प्रोफेसर मूर्ति ने उन पर जोर दिया कि वो तहकीकी सरगर्मियों में हिस्सा लें और नए तजुर्बों के जरिए अपनी सलाहियतों को आश्कार करें। उन्होंने तुलबा पर जोर दिया कि वह सिर्फ अच्छी मुलाजमतों के लालच में आईआईटी का इंतखाब न करें बल्कि साइंसी तरक्की से खुद फ़ायदा उठाएं और मुल्क को फ़ायदा पहुँचाने का नसबुल ऐन बनाएं। यहाँ बताना ज़रूरी होगा कि साइंस व टेक्नोलॉजी के शुबे में तुलबा की हौसला अफजाई के मकसद से टिमरिज ने आईआईटी के साथ 1 अक्टूबर को एक मायदा तय किया है। It was very nice meeting these very enthusiastic students and the kind of questions that they have been asking me tells their enthusiasm, their zeal to learn. Happy to hear all of them. I wish that their dreams come true and their aspirations, they are able to achieve those aspirations. And as I told all of them, it's important to have these dreams and I'm sure with the support of the school and with the support of the Tamarisks that they all have, they will be able to achieve that. Okay, thank you. बीजेपी के लीडर और साबिक रुकने पार्लियामेंट डी रविंद्र नायक ने आज रियासती गवर्नर टी सुंदरराजन से राजभवन में मुलाकात की और रियासत के कबाइलियों के मसाइल से वाकिफ करवाया। उन्होंने गवर्नर से ख्वाहिश की कि वो कबाइलियों को तहफ़ुज़ात में इजाफे से मुतालिक मरकजी हुकूमत के फैसले और हाईकोर्ट की हिदायत पर अमल करने के लिए रियासती हुकूमत की तवज्जो मबजूल करवाए। उन्होंने कहा कि रियासत के कई तांडों में कबाइली आवाम को बुनियादी सहूलतें नहीं हैं। डेंगू, स्वाइन फ्लू और दीगर अमराज से इनकी आबादी मुतासिर है। गवर्नर गारिनि कलिसिन सदर्भंगा मरोकसारि गिरिजन समाजं तरफु नुंचि तेलंगाण प्रजल तरफु धन्यवादालु। ముఖ్యంగా ఈ రోజు గవర్నర్ గారిని ప్రత్యేకంగా కలవడం తెలంగాణ గిరిజన లంబాడి జాయింట్ యాక్షన్ కమిటీ తరఫున గత 5.5 సంవత్సరాలుగా తెలంగాణ ఏర్పడిన తదుపరి తెలంగాణలో ఉన్నటువంటి గిరిజనుల పరిస్థితుల్ని అదే రకంగా క్లియర్ కట్గా రిజర్వేషన్ పెంచడానికి ఎలాంటి అభ్యంతరం లేదు, క్లియర్ కట్గా చెప్పడం జరిగింది రాజ్యాంగం. అయినా కూడా ఇక్కడ రాష్ట్ర ముఖ్యమంత్రి గారు కావాలని చెప్పేసి అసెంబ్లీలో బిల్లు పెట్టి మైనార్టీ బిల్లుతో కలిపి రాష్ట్ర మరి కేంద్రానికి పంపించడం వల్ల జాప్యమై దాన్ని మరి సాలు కాకుండా చేసినటువంటి వెంటనే చర్య తీసుకోవాలని చెప్పి దీనికి రాష్ట్రంలో 2 కౌన్సిల్స్ ఉంటాయి. 1 కౌన్సిల్ ఆఫ్ మినిస్టర్స్, 2 ట్రైబ్స్ అడ్వైజరీ కౌన్సిల్. ఈ 2 కౌన్సిల్స్ ఉంటాయి గవర్నర్ అండర్లో. అయితే రాష్ట్ర మరి మంత్రిమండలి ఆమోదించిన తీర్మానాల్ని గవర్నర్ గారు ఏ విధంగా ఆమోదిస్తారు, అదే రకంగా ట్రైబ్స్ అడ్వైజరీ కౌన్సిల్ ఏదైతే ఉందో గిరిజనుల గురించి దాని యొక్క తీర్మానాలను కూడా గవర్నర్ గారు ఆమోదించాలని, అదే రకంగా కేంద్ర మంత్రివర్గంలో కూడా అమిత్ షా గారు కూడా లెటర్ రాసినారు, మేము యాక్టివ్గా మీ యొక్క రిజర్వేషన్లు 9.8 అంటే 10% రిజర్వేషన్లు మేము పెంచడానికి సిద్ధంగా ఉన్నాం, దానికి కావలసిన ప్రపోజల్ మరి రాష్ట్ర ప్రభుత్వం పంపించవలసిందని చెప్పేసి వారు కూడా లెటర్ రాయడం జరిగింది. ఈ లెటరు అదేవిధంగా రాష్ట్ర హైకోర్టు ఇచ్చినటువంటి యొక్క ఆర్డర్ను కూడా మేము జత చేసి గవర్నర్ గారికి కూడా జరిగింది. అదే రకంగా రాష్ట్రంలో చాలా జిల్లాలలో అక్కడక్కడ చిన్నపిల్లల్ని, గిరిజనులు, పసిపిల్లల్ని పేదరికంతో అమ్ముకోవడం, చంపుకోవడం ఘటనలు, అమానవీయ ఘటనలు ఇంకా జరుగుతున్నాయి. వాటిని నివారించడానికి చర్యలు తీసుకోవాలని చెప్పినాం. అదే రకంగా ఈ 10% రిజర్వేషన్లు పెంచకపోవడం వల్ల గిరిజనులలో ఈ
గిరిజన తెగల్లో గొడవలు జరుగుతున్నాయి. ఆ గొడవలు జరగకుండా ఉండాలంటే 10% రిజర్వేషన్లు వెంటనే పెంచాలని చెప్పేసి నేను చెప్పడంతో గవర్నర్ గారు హ్యాపీగా నిజంగా ఇది చేయవలసిన పని, ఈ యొక్క గొడవలు తగ్గాలంటే 10% ఇవ్వవలసిందే అని చెప్పేసి వారు ఒప్పుకోవడం కూడా జరిగింది. क्या आपने उमरा का इरादा कर लिया है? तो फिर अकबर ट्राइबल सर्विसेज को तरजीह दें। हज उमरा करने वालों के लिए क्वालिटी सर्विस ऐसी कि आप मुद्दतों भुला ना पाएं, और इंडिविजुअल्स की सहूलत भी, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयर टिकटिंग, वीजा एंडोर्समेंट, विजिट वीजा, इमिग्रेशन और पासपोर्ट ऑनलाइन की सहूलत भी दस्तियाब है। हर माह उमरा के 2 ग्रुप्स रवाना होंगे, मक्के शरीफ और मदीने मुनव्वरा में बिल्कुल खरीब क्याम, तीनों वक्तों पर हैदराबादी गिजाएं, लग्जरी होटल में क्याम, एसी बसें, ज्यारतों की सहूलतें, आपके सफर से जुड़ी तमाम जरूरी उमूर की बेहतर से बेहतर खिदमात की पेशकश लिए। मैनेजिंग डायरेक्टर सैयद शाह मुजाहिद हुसैनी, अकबर ट्राइबल सर्विसेज, सालार जंग कॉम्प्लेक्स, दीवान दौड़ी, हैदराबाद। रियासती वज़ीर तालीम सबीतांदा रेड्डी ने आज अपने हलके महेश्वरम के तहत आने वाले जलपल्ली म्यूनसिपलिटी में कई तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा और इफ्तिताह किया। इनमें सड़कों की तौसी, ड्रेनेज की तंसीम लाइन वगैरह शामिल हैं। इन पर 1.9 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। सबीतांदा रेड्डी की आमद पर उनका ज़बरदस्त खैर मकदम किया गया। इस मौके पर DRS के कारकुनों और जलपल्ली म्यूनसिपलिटी के अहदेदार भी मौजूद थे। ఫౌండేషన్ ఇస్తూ వివిధ కార్యక్రమాలు, రోడ్స్ కావచ్చు, ట్రైన్స్ కావచ్చు, కార్యక్రమాలు తీసుకోవడం జరిగింది. దీంతోపాటు గతంలో మోటింగ్ ఫైనాన్స్ సంబంధించిన అమౌంట్ 3 కోట్లపై చిన్న అమౌంట్ ఇక్కడ ఫౌండేషన్ ఇచ్చిన మధ్యలో కొంచెం టెక్నికల్గా ప్రాబ్లం వచ్చింది, అది కూడా ఇప్పుడు కంప్లీట్ అయిపోయింది. వాటి కూడా ఈరోజు కంప్లీట్ అయింది. వాటిలో మొదలు పెట్టి మొత్తం ఉన్నాం. అవి 3.5 కోట్ల నుంచి 6 నుండి 7 కోట్ల ఈరోజు జల్పల్లి మున్సిపాలిటీలో గ్రౌండ్ అవుతుంది. దీంతోపాటు చంద్రయాంగుట్ట నుండి రింగ్ రోడ్ వరకు ఏదైతే పెట్టుందో మెయిన్ రోడ్ అదంతా కూడా బాగా డ్యామేజ్ అయ్యింది. అది రిపేర్ కావాలని ప్రభుత్వానికి నివేదిక పంపించినప్పుడు గౌరవ మంత్రి గారు, కేటీఆర్ గారు, మున్సిపల్ అడ్మినిస్ట్రేషన్ తీసుకున్న తొందర టేకప్ చేయాలని ఒకటి ముఖ్యమంత్రి గారు ఒక డైరెక్షన్ ఇచ్చినారు. సిటీలో కానీ ఎక్కడ కానీ మెయిన్ రోడ్స్ ఎక్కడ డ్యామేజ్ ఉన్నా ఇమీడియట్గా వాటిని రిపేర్ చేయాలని డైరెక్షన్ జరిగింది. దాంట్లో భాగంగా ఈరోజు ఒక 2 కోట్ల రోడ్లు ఇమీడియట్గా శాంక్షన్ ఇచ్చినారు, టెండర్ అయిపోయింది. తొందరగా చంద్రయాన్గుట్ట నుండి ఇక్కడ తుప్పుగూడ వరకు రోడ్ని స్ట్రెంగ్తన్ చేయడం, ఉన్న రోడ్ని స్ట్రెంగ్తన్ చేయడం జరుగుతుంది. అమౌంట్ సరిపోదంటే ఇంకా కొంత అమౌంట్ కావాలంటే 5 కోట్లు శాంక్షన్ ఇచ్చినారు. మొత్తం టోటల్ 7 కోట్లు చంద్రయాన్గుట్ట నుండి మొదలు పెడితే మహేశ్వరం గేట్ వరకు రోడ్ స్ట్రెంగ్తన్ చేయడానికి అమౌంట్ తొందరలో దానికి మేజర్గా జల్పల్లి మున్సిపాలిటీకి వచ్చేసరికి షాహీన్ నగర్, ఎర్రకుంట, కొత్తపేట, వాదివది ఇవన్నీ కొన్ని ఏరియాలంతా కూడా ఈ అవుట్లెట్ ప్రాబ్లమ్స్ కానీ, డ్రైనేజ్ ప్రాబ్లమ్స్ కానీ, డ్రైనేజ్ ఉండి కూడా కరెక్ట్గా యూటిలైజ్ చేసుకోలేక అవన్నీ బయట తీసుకోవడం, ఇవన్నీ కొన్ని ప్రాబ్లమ్స్ ఉన్నాయి. వాటి అన్నింటినీ కూడా పగడ్బందీగా చేయాలని ఒక ప్రణాళిక ఏర్పాటు చేసుకోవడం జరిగింది. ముఖ్యంగా శానిటేషన్, జల్పల్లికి ఎప్పుడు ఇచ్చినా కూడా ఈ మున్సిపాలిటీకి శానిటేషన్ చాలా ప్రాబ్లం ఉంటుంది. ఎక్కడ చెత్త అక్కడ రోడ్డు చేసేస్తూ ఉంటుంది. ఎంత ఊడ్చినా సరిపోదంట, సిబ్బంది సరిపోదంట. ఈ మధ్య మంత్రి గారు దృష్టి తీసుకెళ్తే సిబ్బందిని పెంచాలన్నప్పుడు కేటీఆర్ గారు మున్సిపాలిటీస్లలో, తెలంగాణ రాష్ట్రం మొత్తంలో మున్సిపాలిటీస్లలో సిబ్బంది ఎక్కడ అవసరమంటే అక్కడ ఇమీడియట్గా పెట్టాలనేది ఒక డైరెక్షన్ ఇచ్చింది. దాంట్లో భాగంగా జల్పల్లి మున్సిపాలిటీలో 116 మందిని ఎక్స్ట్రా తీసుకున్నాం. 116 మందిని ఎక్స్ట్రా తీసుకోవడం వల్ల చాలా బస్సులన్నీ కూడా ఊడడానికి అవకాశం ఏర్పడుతుంది. వాళ్ళని ఎక్స్ట్రా తీసుకున్నాం. దాంతోపాటు ఆటోస్ కూడా ఒకసారి గార్బేజ్ లిఫ్ట్ చేయడానికి ఆటోస్ అనేది ఉంటాయి, అవి చాలా తక్కువ, ఒక 9 వరకు మన దగ్గర అది కూడా హైర్ చేసుకొని నడిపిస్తూ ఉన్నాం. అది కాకుండా సొంతగా మున్సిపాలిటీని తీసుకోవాలని ఒక 8 ఆటోస్ కూడా తీసుకోవడం జరుగుతుంది. ఆ 8 ఆటోస్, ఈ హైర్ చేసిన 9 ఆటోస్ ఇవన్నీ కలిస్తే రోడ్ల మీద చెత్త లేకుండా ఉంటుంది. ఒకటి చిన్న పనులు చేసేది రావాలంటే 2 తీసుకొస్తూ ఉంటారు మున్సిపాలిటీ. అట్లా కాకుండా జేసీబీ కానీ, గల్ పర్మిషన్స్ కానీ ఇవన్నీ ప్రతి మున్సిపాలిటీలో ఉండాలనేది ప్రభుత్వం ఉద్దేశం. ప్రతి మున్సిపాలిటీ పెట్టే పర్మిషన్ కూడా తీసుకోవడం జరుగుతుంది. ఇవన్నీ ప్రొక్యూర్ చేయడానికి కలెక్టర్ గారికి కలెక్టర్ వీక్ లోపల మీరు ఎక్కువ ప్రొక్యూర్ చేయడం. ఇవన్నీ ఏర్పాటు చేసుకోవడం వల్ల ప్రధాన ఉద్దేశం ఏంటంటే గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారు కలెక్టర్స్ కాన్ఫరెన్స్ చాలా క్లియర్గా ఒక డైరెక్షన్ ఇచ్చినారు. తెలంగాణ రాష్ట్రంలో గ్రామ పంచాయతీలు 30 డేస్ ప్రణాళిక ఏర్పాటు చేసిన తర్వాత పట్టణాలలో ఉన్న ప్రజలు కూడా ఎక్స్పెక్ట్ చేస్తున్నారు. అంటే మా దగ్గర కూడా ఈ కార్యక్రమం జరిగితే బాగుంటుంది ఆలోచనతో ప్రజలు అందరూ ఎదురు చూస్తున్నారు.
దానికి సంబంధించి ఇవన్నీ కూడా సమకూర్చుకోవాలనేది గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారి డైరెక్షన్లో ఈరోజు ఇవన్నీ కూడా సమకూర్చుకుంటున్నా ఉన్నాం. గ్రామాలలో ఈరోజు ఏ గ్రామానికి వెళ్ళినా చింత లేకుండా చాలా నీట్గా ఉంటుంది. అదే పరిస్థితి ఈరోజు పట్టణ ప్రాంతాలలో కూడా రావాలి. గ్రామాలలో 30 డేస్ ప్రణాళిక ఏర్పాటు చేసినామంటే గ్రామంలో ఉన్న ప్రజలందరి సహకారం లభించాలి. అలాగే పట్టణ ప్రాంతాలలో కూడా ప్రతి ఒక్కరి సహకారం లభించాలని కోరుతా ఉన్నాను. ప్లాస్టిక్ నిషేధించాలంటే ఎవరంతలో వాళ్ళు సెల్ఫ్గా నిషేధిస్తేనే ప్లాస్టిక్ నిషేధించగలుగుతాం. చెత్త రోడ్డుపైన వేయొద్దు అనేది ఒక డిసైడ్ చేసుకుంటే చెత్త వేయకుండా ఉంటాం. ఈరోజు తడి చెత్త పొడి చెత్త వేరు చేసి వేయాలనేది ఒక డైరెక్షన్ ఇచ్చింది ప్రభుత్వం. ఆ దిశగా ప్రజలు సహకరిస్తేనే సక్సెస్ అవుతుంది. కాబట్టి సహకరించాలని కోరుతాం. ఇప్పుడు ఏరియా పరిశీలించిన తర్వాత శ్రీరామ్ కాలనీలో ఒక డ్రైన్ చూసినాం. అది టెక్నికల్గా ప్రాబ్లంతో డ్రైన్ అంతా కాలనీలో బస్తీలంతా నిండిపోయింది. కమిషనర్ గారు ఇక్కడే ఉన్నారు, ఇమీడియట్గా దాన్ని శాంక్షన్ తీసుకొని వితిన్ 2 డేస్లో అది ఇమీడియట్గా చేయమని చెప్పాను. దాంతోపాటు ఇంకొక డ్రైన్ దగ్గర ఏదైతే చూస్తున్నామో అది ఇమీడియట్గా శాంక్షన్ అయ్యి ఉంది. కాంట్రాక్టర్ని పిలిచి ఇమీడియట్గా మొదలు పెట్టమని చెప్పినాము. ఒకటి మెయిన్ రోడ్ మీద ఏదైతే ప్రాబ్లం వస్తుందో దాన్ని శాంక్షన్ తీసుకున్నా వర్షాలు పడుతూ ఉన్నాయి కాబట్టి చేయడానికి ఇబ్బంది అయిపోయింది. రీపీటీ అనేది దాన్ని కూడా ఇమీడియట్గా చేయమని ఏ గారిని ఆదేశించారు. ఇవన్నీ కూడా తొందరగా తీసుకుంటాం. బట్ ఇవన్నీ చేయాలి. कुशागढ़ पुलिस ने शादी के अंदरून 3 माह दुल्हन को तलाक देने पर एक शख्स के खिलाफ जहेज के लिए हिरासत करने का मुकदमा दर्ज किया है और इस बात के बारे में कानूनी राय हासिल की जा रही है कि आया ये 3 तलाक की तारीफ में आता है या नहीं। पुलिस के मुताबिक रुखसाना बेगम नामी खातून पुलिस से रुजू हुई और बताया कि मुस्तफ़ा नामी शख्स से उसकी शादी हुई थी। शादी के वक्त जहेज में नकद रकम के अलावा काफ़ी साजो सामान भी दिया गया था, लेकिन हाल ही में शौहर कहने लगा कि उसका चौकड़ा सही नहीं है और वो उसे नापसंद करता है। इसी को बुनियाद बनाकर उसने उसे तलाक दे दी। इस सिलसिले में बताया जाता है कि पुलिस ने अब तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई। जब से हमने सरकारना शुरू किया जुलाई की 29 तारीख को वो एक महीना हो सकता है, फिर मैं तब भी बहुत खराब हो गई तो मैंने उसको बोला कि मैं तुम्हारे साथ हम वहीं जाके पुलिस में कंप्लेंट करी हूँ ना। 1 तारीख को ये महीने से आके मेरे को लड़के करके तलाक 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 बोले। मैं पुलिस में कंप्लेंट करी, मेरे को इंसाफ होना तो ऊपर है करते, मैं उनको पसंद नहीं करते, अब ऊपर नहीं होना करते उनको, इसलिए बोल के तोड़ दिए। ऐसा बोल के अपना घर में रहते आटे चलाते, पहले झूठ बोले थे शादी के पहले कार चलाते, मदीना में दुकान है, बहुत झूठ बहुत बोले थे, बहुत है हमारा तो बड़ा घर है, बहुत झूठ बोले थे। उनके पास कुछ भी नहीं है, शादी के बाद देखे तो क्या भी नहीं है, आटा चलाते उन्हों। बाद में मई बोले तो हो गई ना शादी, अब जान दो बोल के खामोश बैठे, कुछ भी नहीं बोली। उन्होंने ऐसा मेरे ऊपर जुल्म करे, मैं इंसाफ चाहती हूँ बस। पुलिस वाला क्या ये? वो लोग बहुत अच्छा सपोर्ट करें, वो लोग इंसाफ मेरे को दिला देंगे। कदीर भाई भी मेरे को सपोर्ट करें, उन्होंने आए तो पुलिस वाले काम कर दिए अपना। नाबीना नौजवानों के 2 रोज़ा कौमी जूडो चैंपियनशिप मुकाबले 2 और 3 नवंबर को फतेह मैदान हैदराबाद में मुनक्किद होंगे। सेक्रेटरी तेलंगाना स्पोर्ट्स अथॉरिटी दिनकर बाबू इफ्तिताह करेंगे। तेलंगाना ब्लाइंड एंड पैरा जूडो एसोसिएशन इन मुकाबलों का एहतमाम कर रही है। एसोसिएशन के सेक्रेटरी मुनवर अंजार ने मीडिया को बताया कि तेलंगाना और दूसरी रियासतों के 500 से ज्यादा खिलाड़ी इन मुकाबलों में हिस्सा लेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एम अजीज, श्याम सुंदर अग्रवाल, दीपक गुप्ता और दूसरे भी मौजूद थे। पैरा जूडो एसोसिएशन के जो है वाइस प्रेसिडेंट श्री सुधीर हलवासिया, जो कि सोशल वर्कर हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं बीजेपी के, वो भी आएंगे। तो मैं श्याम सुंदर अग्रवाल, तेलंगाना जूडो ब्लाइंड एंड पैरा जूडो एसोसिएशन का प्रेसिडेंट। ये बॉडी हमने फॉर्म की थी अंडर द गाइडेंस ऑफ श्री मुनव्वर सर, जिन्होंने एक बहुत बड़ा एक एजेंडा लिया हुआ इंडिया में। मार्शल आर्ट्स तो काफ़ी लोग सिखाते हैं, लेकिन ब्लाइंड बच्चों के लिए इस टाइप का आर्ट सिखा पाना और उनके लिए कुछ मेहनत कर पाना, ये इनका एक सपना और जुनून था, उसमें हम शामिल हुए हैं। और आज मैं सबका स्वागत करता हूँ हैदराबाद में। मुनव्वर सर सेक्रेटरी इंडियन ब्लाइंड पैरा जूडो एसोसिएशन, उन्हीं के साथ आयशा मैडम, राजेंद्र जी और हमारे दीपक साहब और उमेश कुमार जी, साथ में हमारे जापान से पधारे हुए ताका
जूडो कोच आए हैं उनका भी मैं स्वागत करता हूं, जिन्होंने स्पेशली इस हैदराबाद आकर के प्लेयर्स को बहुत बड़ी ट्रेनिंग देने का एक बहुत बड़ा सौभाग्य हमें प्राप्त हुआ है और उसको हम एंडोर्स करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं। एजेंडा यही है कि ये इतना बड़ा इवेंट, इतने सारे एबल्ड पीपल, ब्लाइंड तो मैं बार बार नहीं बोलूँगा बिकॉज इट्स अ हर्टिंग सॉर्ट ऑफ थिंग, बट हमें मौका मिला है उनको सर्व करने का और वो लोग पधारे हैं और उनका ये इवेंट हमें पहली बार मौका मिला है। शायद हमसे कुछ गलतियाँ हुई है या अनजाने जाने अनजाने में कुछ बराबर कुछ त्रुटियाँ रह गई है, उसको हम सुधारेंगे और हम फ्यूचर प्लान के लिए जो मीडिया से कोशिश कर रहे हैं कि एक परमानेंट एजेंडा बनाए इनको ट्रेनिंग दे करके आगे बढ़ाने के मौके देने के लिए। मैंने काफ़ी कॉर्पोरेट से टच में आया था, मैंने तो CSR के कुछ गाइडलाइंस है जो हम फुलफिल ये बार नहीं कर पाए समय की कमी की वजह से, तो मैं हमारे मीडिया वाले भाइयों से गुजारिश करूंगा कि इस तरीके से अवेयरनेस लाएं और इस इवेंट में ज़्यादा लोग देखने आए ताकि इन लोगों के बारे में बड़े कॉर्पोरेट्स और लोग आगे आएँ जिनसे हम उनको सर्व करने में हमें आसानी हो और हमारे लड़के इंटरनेशनल मेडल लाकर इस देश का नाम रोशन करें। धन्यवाद। गवर्नमेंट से डिमांड वर्ड बहुत चीप वर्ड हो जाता है मीडिया के लिए, मैं ये बोलना चाहूँगा सपोर्ट, क्योंकि डिमांड तो वर्कर लोग करते हैं, RTC वर्कर कर रहे हैं, मैं वो नहीं करना चाहूँगा। हम लोग सपोर्ट चाहते हैं, वो भी जो एड में होता है, जैसे मैं एक एडवोकेट हूँ, मुझे पता है गवर्नमेंट के पास ट्रेजरी है, फंड है और इमरजेंसी फंड है स्पोर्ट्स के लिए। स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने काफ़ी कुछ ऐसे गेम्स को बढ़ावा दिया है और ये गेम्स को भी हम एफिलिएटेड यूनिट्स हैं, एक ओलंपिक एसोसिएशन से भी और हमारी जो नेशनल एसोसिएशन है वो भी एक एफिलिएटेड है। तो मैं चाहूँगा जो हमें मिनिमम व्यवस्थाएँ इंफ्रास्ट्रक्चर मिलना चाहिए वो कम से कम हमें पर्याप्त उपलब्ध कराएं और इस टाइप के इवेंट्स के लिए जो भी कुछ वेवर हो सकता है वो पूरा करें, इससे ज़्यादा मैं गवर्नमेंट से और कोई अपेक्षा नहीं करूँगा। धन्यवाद। नमस्कार आदाब, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुनव्वर अंजार है और मैं इंडियन ब्लाइंड एंड पैरा जूडो एसोसिएशन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। ये इंडियन ब्लाइंड पैरा जूडो एसोसिएशन लगभग 10 साल हमारे पुरानी हो गई है, जिस पे हम लोग ब्लाइंड और डेफ बच्चों के लिए काम कर रहे हैं। इसका हम लोगों ने 2010 में फाउंड किया था, जबकि इंडिया में कोई भी ब्लाइंड और डेफ के जूडो के खिलाड़ी नहीं थे। अभी तक हमारे खिलाड़ी लगातार 8वीं नेशनल खेलने जा रहे हैं। ये 8वीं नेशनल चैम्पियनशिप हम लोग तेलंगाना में LB स्टेडियम में जो है शुरू कर रहे हैं, जो कि कल स्टार्ट हो जाएगी। आज हमारे करीब 20 टीम के खिलाड़ी आ गए हैं, 500 खिलाड़ी और ऑफिशियल्स ऑलरेडी यहाँ पर तेलंगाना में मौजूद हैं हैदराबाद में, जो कि कल से 2 दिन में खेलेंगे, जिसमें सब जूनियर, जूनियर और सीनियर वेट ग्रुप में 8-8 वेट ग्रुप में मेडल्स की बाउट होगी बॉयज़ और गर्ल्स सेक्शन में। सब जूनियर 10 से 15 साल के खिलाड़ी खेलेंगे और 15 से 21 साल के खिलाड़ी जूनियर्स में खेलेंगे और 21 या 15 से ऊपर अगर जो सीनियर में खेलना चाहते हैं वो खेलेंगे। इस टूर्नामेंट की जो सबसे बड़ी बात है, आप 2 दिनों में यहाँ देखिएगा कि जो लास्ट कॉमनवेल्थ चैम्पियनशिप अभी UK में पिछले माह हुई थी, जिसमें इंडिया को 19 मेडल मिले थे, वो लोग भी यहाँ मौजूद रहेंगे। वो अपनी जो है टेक्निक्स दिखाएंगे। उसके अलावा हम लोग ओलंपिक पैरालंपिक जो होने जा रहे हैं टोक्यो में 2020 सितंबर में, उसके लिए क्वालिफाइंग राउंड्स में जो खिलाड़ी हमारे खेल रहे हैं, हमें पूरी उम्मीद है कि 2 से 3 खिलाड़ी हमारे पैरालंपिक जापान में जाएंगे, तो वो यहाँ पर खेलने को मिलेंगे। तो आप ये देखिएगा कि ये बहुत दिलचस्प मुकाबले होंगे। पहला ऐसा मौका है जबकि नेशनल लेवल पे ब्लाइंड बच्चे यहाँ पर अपना प्रोग्राम, अपने जौहर दिखाने वाले हैं आप लोग के सामने। मैं तेलंगाना जूडो एसोसिएशन के अध्यक्ष और सेक्रेटरी सभी का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यहाँ पर ये टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया पहली दफ़ा और एक अवेयरनेस यहाँ पर आपने बढ़ाई, और मुझे उम्मीद है कि इस टूर्नामेंट में जो गवर्नमेंट के लोग आएंगे हमारे तेलंगाना में, पूरे ब्लाइंड और डेफ बच्चों को, डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स को भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और उनको किट, उनको अवार्ड्स और इस एसोसिएशन को इक्विपमेंट्स है और आपके जो मैट्स है वो सारी जो है सहयोग उनकी तरफ से मिलेगा। थैंक यू वेरी मच। मुझे एक बात कहनी है मीडिया से, मीडिया के थ्रू। आपको जैसे कि मालूम है कि सलमान खान, जो कि इतने बड़े आर्टिस्ट हैं, इतने बड़े फिल्म एक्टर हैं हिंदुस्तान की, क्या दुनिया की जो है वो शान है, और वो यहाँ पर आ रहे हैं
इसी दौरान कल टूर्नामेंट जब हमारा चल रहा होगा तो उसी के बाजू में स्टेडियम में ही वो रहेंगे। तो मैं चाहता हूं जो भी ऑर्गेनाइजर्स हैं और सलमान खान साहब को ये मैसेज पहुंचे कि वो दो मिनट के लिए उन डिसेबल्ड बच्चों से आके मिलें, क्योंकि वो बहुत ही हम्बल हैं और वो खुद बहुत सपोर्ट करते हैं, उनका एक फाउंडेशन है ऐसे लोगों को। तो अगर वो आ जाएंगे तो ये हमारे बच्चों के लिए बहुत बड़ा एक नाम होगा, और दूसरा साथ में अगर वो कुछ बच्चों के साथ मिलके उनको और मोटिवेट करेंगे, उनके साथ दो मिनट रह के अपने कुछ वर्ड्स कहेंगे, तो ये मेरा रिक्वेस्ट है आपसे कि आप इसको, इस मैसेज को उन ऑर्गेनाइजर्स को और सलमान साहब तक पहुंचाइए जिससे कि वो यहाँ पर आएँ। और साथ ही मैं शुक्रगुजार हूँ जापान इंटरनेशनल कॉरपोरेशन एजेंसी का कि जिन्होंने दो साल के लिए हमें फ्री ऑफ कॉस्ट एक कोच हमें दिया है जो कि यहाँ लगातार यहाँ ट्रेनिंग कर रहे हैं, और हमें पूरी उम्मीद है कि इस बार हमेशा की तरह से बेहतर तेलंगाना का जो रिज़ल्ट है जूडो का वो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ के प्लेयर्स ने एक पिछले डेढ़ दो महीने से इनकी गाइडेंस में ट्रेनिंग की है, जापानीज़ ट्रेनिंग मिली है उनको। तो मुझे पूरी उम्मीद है तेलंगाना विल कम अप विद मोर मेडल्स। इसमें गर्ल्स और बॉयज़ कितने हैं? ऐसा है कि हमारे जो वेट कैटेगरीज है तो 8 बॉयज़ में है, 8 गर्ल्स में है, सब जूनियर जूनियर में, और 7 सीनियर्स में है। तो 15 और 8 23 जो है, 23 जो है बॉयज़ हैं और 23 गर्ल्स के वेट कैटेगरीज हैं, जिसमें हम लोग गोल्ड सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल्स जो है के फैसले होंगे, खेले जाएंगे। जूडो ब्लाइंड एसोसिएशन का फाउंडर सेक्रेटरी बोल रहा हूँ मैं। यहाँ पे जो 8 नेशनल जूडो चैम्पियनशिप जो एक साल से उसका कोशिश कर रहा था सर की, जो जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो हम लोग को दिए हैं। हम लोग उसके लिए पूरा प्रिपरेशन किए थे, प्रिपरेशन हुआ और थोड़े दिन से प्रॉब्लम चल रहे हैं यहाँ पे आरटीसी के ओटीसी के, इसकी वजह से हम लोग उतना ज़्यादा जितना हम लोग सोचे थे उतना नहीं कर सक रहे हैं, फिर भी हम अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करेंगे। हमारे प्रेसिडेंट साहब का और हमारे कमेटी का भी अच्छा रूल्स है, कर रहे हैं हम लोग, और हमारे सेक्रेटरी साहब जो इंडियन पीडियाट्रिक एसोसिएशन के दोनों सारे जो उनका भी काफ़ी हेल्प है, और पूरी टीम आई है हमारे ब्लाइंड जूडो एसोसिएशन, ब्लाइंड तेलंगाना और इंडियन ब्लाइंड जूडो एसोसिएशन की टीम आई हुई है यहाँ पर वर्क करने के लिए, और हम लोगों की तरफ से जो हम लोग ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, और गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करता हूँ जो LBV स्टेडियम और जूडो की मैट्स हम लोगों को प्रोवाइड किए हैं टूर्नामेंट के लिए, इंटरनेशनल मैट्स। और कल से मुकाबला चालू होगा, 2 दिन का रहेगा, आज जो एक्रेडिटेशन वेट्स वगैरह हर ड्रास हुए सब आज हो रहे हैं। तो मैं गुजारिश करता हूँ गवर्नमेंट से कि जो डिजिटल बच्चे जो मेडल्स लगाएंगे, आगे कई बच्चे लगा चुके हैं तो उन लोगों को जॉब्स के लिए या उनको कुछ अथॉरिटी दिए गवर्नमेंट से, तो बच्चों का कुछ आगे कुछ होगा, अच्छे लोग को देते हैं, ब्लाइंड लोगों को देने से उन लोगों का बच्चों का कुछ फ्यूचर बनेगा। मैं यही चाहता हूँ कि और गवर्नमेंट को तेलंगाना जूडो एसोसिएशन को फंडिंग करे, थोड़ा जो दूसरे गेम्स को फंडिंग होती है हमको तो अभी तक फंडिंग नहीं हुई, 8 ईयर्स से हम लोग जूडो का ये चला रहे हैं एसोसिएशन, अपने जेब से पैसे लगा के गेम को आगे बढ़ा रहे हैं और आगे भी हम करते रहेंगे, मगर गवर्नमेंट से कुछ सपोर्ट ही नहीं है तो हम उसका और अच्छा करेंगे, नेशनल इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स निकालने की कोशिश करेंगे हम लोग। और मैं कोच भी हूँ जापानीज़ कोच के साथ, मैं भी कोच यहाँ पे अपनी ट्रेनिंग में रहता हूँ उनके साथ में, और कई ब्लाइंड बच्चों को मैं 3 या 4 5 बच्चों को इंटरनेशनल बनाया हूँ, और कई मिडिल ईस्ट से बच्चे अपने पास हैदराबाद के और तेलंगाना के ब्लाइंड बच्चे। तो मैं रिक्वेस्ट है जितने तेलंगाना के ब्लाइंड और बच्चे बच्चियों से कि आके इसका फ़ायदा उठाएं, अब ये नेशनल्स में आप लोग आके देखें कि ब्लाइंड बच्चे कैसा खेलते हैं और ब्लाइंड बच्चे कितना अच्छा खेलते हैं, वो अच्छे लड़कों से अच्छा फाइट करते हैं लोग, तो काफ़ी 550 बच्चे बच्चियाँ आए हुए हैं यहाँ पे हैदराबाद में, पूरे अलग अलग स्टेट से, पूरे टोटल 20 स्टेट से आए हैं, एक सर्विसेज से भी आया है लड़का, तो काफ़ी फर्स्ट टाइम हो रहा है। नहीं तो हमेशा हर साल 7 टूर्नामेंट तक नेशनल तक डफ एंड ब्लाइंड मिला के होता था टूर्नामेंट, ये बार पहली बार फेडरेशन डिफरेंट करिए, पहले ब्लाइंड का है बाद में डफ का होगा, तो फर्स्ट टाइम में हमको खुशी की बात है इतने लोग आके यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं हैदराबाद में, सबका हम स्वागत करते हैं, हमारे फेडरेशन की पीपल्स का भी स्वागत करते हैं।
और उसके साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ जो आप लोग आके हमारे। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स, डेल, एचपी, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज, उम्दा क्वालिटी, नहायत ही वाजिबी दाम पर दस्तियाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए सीसीटीवी कैमरा जो एचडी क्लियरिटी के साथ दस्तियाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बेसाइड रियान होटल हैदराबाद, डायरेक्टर सैयद राशिद अली, फोन 9849715954। टॉप सिलेक्शन। आरटीसी की जारी हड़ताल के सबब माशी तौर पर परेशान हाल एक आरटीसी बस ड्राइवर ने नामालूम जहरीली शय पीकर खुदकशी करने की कोशिश की। इसे फौरी नागरकंडूल के दवाखाने में शरीक करवा दिया गया जहां उसकी हालत तश्वीशनाक है। बताया जाता है कि नागरकंडूल के भजनपल्ली मंडल के मौजे पालम का 37 साल आरटीसी ड्राइवर खाजा शादनगर डिपो से वाबिस्ता था। साबिक रुकने पार्लियामेंट नागम जनार्दन रेड्डी, बीजेपी कायदीन बंगारू शरबती और दिलीप आचारी ने खाजा के लवाखिन से मुलाकात करके हमदर्दी का इजहार किया। सागर रोड पर एक तेज रफ्तार मिल्कमैन की टक्कर से 50 साल राहरू अंजम्मा हलाक हो गई। पुलिस के मुताबिक तामीराती काम करने वाली अंजम्मा रोड क्रॉस कर रही थी कि वैन ने उसे टक्कर दे दी। पुलिस एलबी नगर ने मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया है और नाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना समान्य को मुंतकिल किया। वर्जक पुलिस ने कालसागिरी हिल टॉप इलाके में एक लड़की की अस्मद्रेजी के इल्जाम में दो कम उम्र लड़कों समेत 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस इंस्पेक्टर किशोर कुमार ने बताया कि लड़की को तिबी मायने के लिए किंग जॉर्ज हॉस्पिटल से रुजू कर दिया गया। इसी दौरान एक एनजीओ महिला चेतना ने मुतासरा 19 साल लड़की से मुलाकात करके तफसीलात हासिल की। लड़की ने बताया कि उसे किसी मशरूब में नशीली दवा पिलाई गई थी और फिर उसके बाद उसकी अस्मद्रेजी की गई। साइक्लोन महा की वजह से कल से लक्षद्वीप में भारी बारिश और तेज हवाएं चल रही हैं। इंतजामिया ने जानमाल माल के किसी नुकसान से बचने के लिए सहाई इलाकों में रहने वालों को महफूज मकामात को मुंतकिल कर दिया है। इमदादी कामों के लिए हिंदुस्तानी बहरिया की कश्तियों को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तूफान के आज और कल मजीद शिद्दत अख्तियार कर जाने का इम्कान है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताजा अपडेट मिलते रहें।